पाली में लॉकडाउन के सन्नाटे के बीच सायरन बजाती निकली गाड़ियां। लॉकडाउन को लेकर बुधवार को पाली में पुलिस व प्रशासन के अधिकारियों ने शहर में रूट मार्च निकाला। रूट मार्च में पाली पुलिस व प्रशासन के अधिकारियों की गाड़ियां शहर के एसपी ऑफिस से रवाना हुई, जो शहर के मस्तान बाबा, पुराना बस स्टैंड, जाकिर हुसैन मार्ग, प्यारा चौक, जोधपुरिया बारी, हवाई जहाज बिल्डिंग, सोमनाथ मंदिर, धान मंडी, सराफा बाजार, बादशाह का झंडा, केरिया दरवाजा, मोची कॉलोनी, रामदेव रोड, चादरवाला बालाजी, हाउसिंग बोर्ड, मील गेट, गांधी मूर्ति, अंबेडकर सर्किल, नहर पुलिया, इंदिरा कॉलोनी सहित शहर के विभिन्न मार्गों पर निकाली। सायरन बजाती गाड़ियां शहर के जिस मार्ग पर निकली, एक बार की तो सन्नाटा छा गया। शहर के नागरिकों ने जगह जगह छत से फूलों की बरसात कर रूट मार्च का स्वागत भी किया। कोरोना महामारी से बचाव के लिए लॉकडाउन के दौरान राज्य सरकार निवासियों को सभी जरूरी सामान उपलब्ध करवाने की पूरी व्यवस्था कर रही है। लॉकडाउन के दौरान सभी वाहनों पर सख्त पाबंदी है। सामान लेने पैदल ही जाएं, किसी से ना मिलें, दूर से नमस्कार करें। दुकानदार और अन्य सभी लोगों से 1 मीटर यानी 2 हाथ की दूरी बनाकर रखें। सभी दुकानदार इसकी व्यवस्था करें। सामान की लिस्ट घर से बनाकर लाएं या पहले ही व्हाट्सएप पर भेज दें। जहां तक संभव हो डिजिटल भुगतान करें। घर पहुंचते ही अपने हाथ अच्छी तरह से साबुन से साफ करें। दुकानदार भी हर थोड़ी देर में अपने हाथ धोएं। जहां भी खरीदारी करें, ये सावधानियां बरतें। सतर्क रहें, सुरक्षित रहें।